सौनेत्रा मनोज शिंदे, उम्र 26 वर्ष, कोल्हापुर के निवासी है। उन्हें पिछले 1 महीने से सर्दी और खांसी की बहुत तकलीफ हो रही थी। सर्दी के कारण उन्हें कान में दर्द, नाक बंद होना, गले में खुजली जैसे परेशानियां हो रही थी। इसके लिए उन्होंने पूरे 1 महीने तक अलग-अलग एलोपैथिक डॉक्टरों से उपचार कराया, लेकिन इससे उन्हें कोई फायदा नहीं हुआ। नमस्ते, मैं नेत्रा मनोज शिंदे। मैं 26 साल की हूँ और मैं कोल्हापुर कल्बा में रहती हूँ। पिछले 1 महीने से मुझे सर्दी, खांसी, जुकाम सब हो रहा था और मैं एलोपैथी मेडिसिन ले रही थी, पर उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। इसके बाद उन्होंने मॉडर्न होम्योपैथी का उपचार शुरू किया। मात्र 4 दिनों में ही उन्हें बहुत अच्छा असर दिखने लगा। उनके कान का दर्द और सर्दी पूरी तरह से कम हो गई। मेरी एक सहेली है, उन्होंने मुझे मॉडर्न होम्योपैथी का पता दिया, तो मैं वहाँ गई और मॉडर्न होम्योपैथी का मेडिसिन लिया। तो मैं 4 दिन में ही मुझे उसका असर हो गया। आपको भी सर्दी, खांसी, जुकाम हो तो आप एक बार डॉक्टर विजय कुमार माने सर के मॉडर्न होम्योपैथी को भेज दें और उनका मेडिसिन लीजिए। मॉडर्न होम्योपैथी के उपचारों से उनके सभी तकलीफें दूर हो गई है और अब वो स्वस्थ और खुशहाल जीवन जी रही है।